मेरी इस पापी गुड़िया का ना बाल खराब हो गया। मेरे पास इसके लिए कुछ हेयर जेल तो नहीं है, मेरे पास इसके लिए है ये स्लाइम। तो चलो इसको स्लाइम लगाते हैं। मेरी पापी गुड़िया, मैं रुको तुम्हें ब्यूटीफुल बनाता हूँ पापी गुड़िया। गाइस, मैंने तो अपनी डॉल को लगाया था, आप किसी और के ऊपर भी जा गिरे तो मेरी क्या गलती ना डॉल। अरे उसके बाल पे तो नहीं चिपका था। क्या बोला तूने? यार पूरा कैसा हो गया गंदा सा दीदी। यार मैं तो अपने डॉल के साथ खेल रही थी। यार कपटी औरत, दुष्ट कपटी। गाइस को बाय कर लो पापी गुड़िया, असली गुड़िया। बाय बाय गाइस, बाय बाय। चलो गाइस पापी गुड़िया को नहलाते हैं। फुल वीडियो देखने के लिए कमेंट्स पे लिंक है, देखो देखो।